एक गांव में शिवाजी नाम का एक व्यक्ति एक पॉपकॉर्न की दुकान खोलता है। तभी एक ग्राहक आकर एक पॉपकॉर्न दो भाई। कहा। शिवाजी तब आप कुछ नहीं लाए क्या? पूछा वो आदमी। क्या लाओ, मेरे पास पैसे है ना, दो अब। कहा। शिवाजी तब पैसे नहीं जी, पॉपकॉर्न डालने के लिए बर्तन नहीं लाए क्या? पूछा वो आदमी तब। ये क्या बात कर रहे हो भाई, तुम पॉपकॉर्न प्लास्टिक के डब्बे में या पेपर बॉक्स में डाल के दोगे ना, मैं बर्तन क्यों लाऊं? कहा। शिवाजी तब देखिए सर, मैं एक प्रकृति प्रेमी हूँ, मैं हरदम समाज के हित के बारे में ही सोचते रहता हूँ। प्लास्टिक का उपयोग करने से प्रकृति नष्ट हो जाएगी, ज्यादा कागज का इस्तेमाल करने पर और भी ज्यादा पेड़ों को काटने पड़ेंगे, इसलिए मैं उन दोनों का उपयोग नहीं करता। ग्राहक अपने साथ बर्तन लाए तो ही मैं पॉपकॉर्न दूंगा, आपने कुछ नहीं लाया ना, इसलिए अपने दोनों हथेली फैलाओ। कहा। उस आदमी को कुछ समझ में नहीं आने के कारण वो अपने दोनों हथेलियों को फैलाया। शिवाजी उसके हाथों में पॉपकॉर्न डाला। ये देखकर वो आदमी दंग हो गया। वो आदमी दंग होकर व्यापार करना तुमसे ना हो पाएगा भाई, कहकर पॉपकॉर्न फेंक के मारा। ऐसे शिवाजी के पास जो कोई भी आता तो शिवाजी उनसे वैसे ही बात करता था। इस वजह से उसके पास से कोई पॉपकॉर्न खरीद नहीं रहा था। एक बार शिवाजी की पत्नी, आपको ये पर्यावरण प्रेम का रोग कहाँ से लगी जी? ये प्रदूषण वो प्रदूषण कहकर अब तक 20 व्यापार करके पैसे गवा दिए, आखिर में मंगलसूत्र भी बेचकर आपको ये पॉपकॉर्न मशीन दिलाई तो ग्राहकों को घरों में से बर्तन लाने के लिए कहोगे क्या? आप कभी भी नहीं सुधरेंगे कहकर मुझे समझ आ गया है, इसलिए मैं बच्चे को लेकर अपने मायके जा रही हूँ, बोली। तभी वहाँ पर मौजूद उनका बेटा मंकू, मम्मी आप रुकिए, पिताजी जैसे आदमी का इस धरती पे पैदा होना ही बड़ी बात है। ऐसे आदर्श व्यक्ति को घर वाले ही नहीं समझे तो ये दुनिया कैसे बदलेगी? बोलिए, सच बोलो तो ऐसे लोगों को हमें प्रोत्साहन देना चाहिए, तभी इस दुनिया में प्रदूषण कम होके लोग 4 दिन ज्यादा जी सकते हैं, पता है? कहा। माँ, बाप रे, इनकी पागलपंती अब तुम्हें भी लग गई क्या? अब हमारा परिवार जरूर रोड पे आ जाएगा, कहकर रोने लगी। मंकू तब, मम्मी आप घबराइए मत, पिताजी के पॉपकॉर्न बिजनेस को आगे कैसे बढ़ाना है मुझे अच्छे से पता है। कहा। अगले दिन मंकू पॉपकॉर्न के दुकान को आधा काट कर अंदर से गूदा निकाला हुआ एक तरबूजा लाया। शिवाजी तब, ये क्या है रे? कहकर पूछा। मंकू तब, डैडी मैं इस गांव के जूस सेंटर वालों से एक डील करके आ रहा हूँ, वो लोग तरबूजे के अंदर से गूदा निकालकर हमें ये खाली खोल को सरफरा करेंगे, आप इनके अंदर पॉपकॉर्न को डालकर कस्टमर्स को बेचिए, इसके वजह से पर्यावरण की भलाई होगी, उसके साथ साथ आप तरबूजे के रंग और फ्लेवर में पॉपकॉर्न तैयार करके बेचिए, हमारे नए किस्म के पॉपकॉर्न खाने लोग कैसे पागल होंगे, आप ही देखिए। कहा। शिवाजी उसके बेटे की समझदारी को देखकर आश्चर्य में पड़ गया। शिवाजी वाटरमेलन फ्लेवर के पॉपकॉर्न्स बनाना शुरू किया। मंकू उस पॉपकॉर्न को तरबूजे के खोल में रखकर देने लगा। बच्चों को और बड़ों को वो वाटरमेलन का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा। बहुत कम समय में ही ग्राहक उनके दुकान के सामने लाइन में खड़े होकर पॉपकॉर्न खाने लगे। एक बार एक न्यूज़पेपर का रिपोर्टर उनके दुकान को आई। वो शिवाजी से, आपके वाटरमेलन पॉपकॉर्न के बारे में ये जिला वाले बात कर रहे हैं, आपके इस नेक काम को पूरे देश भर में प्रचार करने के लिए हम आए हैं, बोलिए आपको ये सोच कैसे आया? पूछी। शिवाजी तब, मुझे सिर्फ पर्यावरण को बचाने की ख्वाहिश थी, मगर ये सोच मेरे बेटे मंकू का है। आने वाले पीढ़ी के लोग आपके जैसे ही सोचकर नए नए आविष्कार और परिष्कार किए तो हमारी दुनिया जरूर प्रदूषण से बचेगी। ओजोन परत को फिर से मजबूत बनाना हो या ग्लोबल वार्मिंग को कम करना हो, वो सिर्फ देश के युवा के हाथों में ही है। हम चाहे जो भी काम करें, मगर हरदम हमें धरती माता को ध्यान में रख के किए तो बस है। कहा। रिपोर्टर तब, आप बाप बेटन को देखे तो मुझे बहुत गर्व महसूस हो रहा है, अब से मैं भी प्रदूषण कम करने के लिए अपनी तरफ से कोशिश जरूर करूंगी, बोली। ऐसे शिवाजी के वाटरमेलन पॉपकॉर्न के लिए दूर दूर से लोग आने लगे। बहुत कम समय में ही वो लोग अच्छे पैसे कमाए। मेरा बेटा और पति की प्रशंसा की। थोड़े दिनों के बाद शिवाजी और मंकू को सरकार की तरफ से अवार्ड भी मिला।